नमस्कार दोस्तों, आप भी खांसी से बहुत ही परेशान हैं तो आप यूज़ कर सकते हो अल्कोफ ऑरेंज कफ सिरप। इसे अल्केम कंपनी द्वारा बनाया जाता है। इसके कॉस्ट के बारे में बात करें तो ये आपको 90 रुपीज़ का 100 ml का सिरप आ जाता है। इसके यूजेस के बारे में बात करें तो आपको कफ हुआ हो, आपको बलगम वाली खांसी हुई हो, आपको खांसने की वजह से आपके गले में खराश आई हो, आपके छाती में कफ जमा हो तो आप इसे यूज कर सकते हो। इसके डोज के बारे में बात करते हैं तो आप इसे 5 ml सुबह, दोपहर, शाम को 3 बार ले सकते हो।